हेलो साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे सर्दियों में पीने के लिए ख़ास चाय, जिसे पीने से ये आपको सर्दी, जुकाम और खांसी से बचाएगा। ये चाय उनके लिए तो बहुत ही ख़ास है जो चाय पीना पसंद नहीं करते हैं, पर सर्दियों में कुछ चाय जैसा गर्मा गर्म पीना चाहते हैं और जो सेहत के लिए अच्छा भी हो। तो आइए बनाते हैं औषधि चाय। चाय बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का लिया है, 2 काली मिर्च, 1 लौंग, छोटा टुकड़ा गुड़ का, 2 तुलसी के पत्ते, एक छोटा टुकड़ा अदरक का और ये मुलेठी ली है मैंने कुटी हुई। वैसे ये मुलेठी इस तरीके से लकड़ी में आती है, लेकिन मैं यहाँ पे मुलेठी कुटी हुई यूज़ कर रही हूँ। चाय बनाने के लिए 1 कप पानी लेंगे। अब जितनी सारी चीज़ें हमने ली हैं उन सबको कूट के हम पानी में डाल देंगे। ये सारी क्वांटिटी मैंने 1 कप चाय के लिए ली है। तुलसी के पत्तों को ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में करके डालेंगे। मुलेठी डालेंगे, गुड़ डालेंगे। गैस ऑन करेंगे और फ्लेम रखेंगे हम लो। जैसे ही चाय हमारी खटकने लग जाएगी, उसके बाद भी हम 2 मिनट तक और इस चाय को पकाएंगे। अब चाय हमारी बिल्कुल पीने के लिए तैयार हो गई है। चलिए अब इसे कप में डालते हैं। तो लीजिए, तैयार है औषधि चाय। आप भी पिएं और अपने आप को जुकाम, सर्दी, खांसी से बचाएं। इस रेसिपी के रिगार्डिंग अगर कोई सुझाव है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स पर लिखकर मेरे साथ शेयर करें। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो जल्दी मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। तब तक यूं ही देते रहिए अपना प्यार और सम्मान।